Hi, I'm Dr. Samadrita, pediatrician working with Ashwini group of hospitals. आज हम बात करेंगे बर्ड फ्लू के बारे में। एज यू ऑल नो कि ओडिशा में भी बर्ड फ्लू के केसेस पाए जा रहे हैं। तो ये होता क्या है, यूजुअली एक इन्फ्लुएंजा वायरस है जो बर्ड्स को इन्फेक्ट करता है। उनके थ्रू, जो सिक बर्ड होते हैं, उनके सिक्रीशंस के थ्रू, स्टूल के थ्रू, जो भी उनके कांटेक्ट में आ रहा है, दे गेट इन्फेक्टेड थ्रू द रेस्पिरेटरी रूट। वो इनहेल करने से ह्यूमन को हो जा रहा है एंड अल्टीमेटली लंग्स गेट इन्फेक्टेड। तो प्रिवेंशन के लिए हम क्या कर सकते हैं? फर्स्ट थिंग इज अवॉइड कंजम्पशन ऑफ पोल्ट्री मीट राइट नाउ, सो दैट हम किसी भी डेड बर्ड के सिक्रेशंस के कॉन्टेक्ट में नहीं आएंगे। एंड सेकेंडली, क्योंकि अभी बर्ड फ्लू के लिए कोई पर्टिकुलर वैक्सीनेशन डेवलप नहीं हुआ है, इट इज ऑन द वे, सो वी हैव अ सीजनल इन्फ्लुएंजा वैक्सीन जो आपको इन्फ्लुएंजा से 4 मेजर स्ट्रेन से प्रिवेंट करता है। सो व्हाट वी एडवाइज इज, अगर जब कोई भी इंसान बर्ड फ्लू के से इन्फेक्टेड हो रखा है, their system becomes weak, immunity falls, and they have high chance of getting co-infection with the influenza viruses, which is more dangerous. So we do advise to please take the vaccines ahead so that आपको कोई इन्फेक्शन के चांसेस नहीं हो, आपका इम्यूनिटी बिल्डअप रहे प्रॉपरली। सो काइंडली टेक द वैक्सीन प्रायर। सो दिस वैक्सीन हर एज ग्रुप के लिए सूटेबल है, इवन फॉर द चिल्ड्रन। सो प्लीज डू टेक अप अपॉइंटमेंट्स ऑन प्रायर बेसिस। For more information and to book appointments, please to contact the given number, and stay safe, stay healthy, avoid poultry till we announce it all clear. Thank you.